सीना तान के लगे लाशों के थैले, अब लगा ले स्कोप, लगा ले हुक, सुन नसीब से अजीब से लगा हेडशॉट, कोई करीब से बरसते अजीब से फरिश्ते खड़े पे फायर कर होते हैं बॉस, कोई लड़की के रूप में लगे तुझे हॉट, लड़की आप भी तेज है मारे तेरी बहुत दबा दे तू है, ढूंढ ले कोई शेल कोई रिवाइव करे तो मी माई सेल्फ अब छल्ली कर दूंगा, खाली कर दूंगा लो अंदर तेरे, पूरा भर दूंगा मैं करूंगा ऐसा काम कर दूंगा, हर अंजाम छड़ लिया तुझे तेरा होगा काम तमाम कर देगा, लंगड़ेगा भड़केगा मुझ पे बॉम्ब नहीं ढूंढ ले झंडू बाम। There can only be one winner. Let's go. शुक्र मानिए तो बस वैसे मैं कितने मेरे जैसे पर सबका एक फेम है, ने मेरे सिरे सबसे अलग में तो हैकर उतरे तो फिर उसका भी गेम है भाई, अब तू समझ जा मैं खेली हूँ कट्टर, तू हटकर तो देख गेम से दिखता है बत्तर, एक चद्दर के अंदर लिपटा सुअर भी तो दिखता है ऊपर से, मलमल सा सुंदर अब ऊपर से सुनकर हवा कर जख्म गहरे हैं ठीक से दबाकर, तू चाकर भी जीत ना पाएगा, खाएगा दो फटके भागेगा तुम दबाता क्षमा कर, लीली मैंने तेरी कहकर तू सहकर भी बनना चाहता मुझसे बेहतर है सीकर, तो दुनिया तो झूठ से प्रेरित ले शेरे क्या देता हूँ पल भर में भरकर, अब कान खोलकर हाथ छोड़कर सुन मेरी बात, फिर मन चाह छोड़कर मन का कुछ पर चल पड़ा रोड पर, कम ना होता शर्म का चढ़ना होता, मन ना होता कर्म कर गंदा होता, नंगा होता टक्कर निकल चक्कर में फंस कर घस कर सब कर हंस कर बस कर तू चक्कर चुन बनाकर गुनगुनाकर सच छुपाकर मत खुशाकर, क्यों बराबर अपनी जगह पर अपने आप से कर दी करामत, खुद के बाप कर दिए शरारत, अपना बाप चल दिया जहाँ पर अपल बाप कर दिए बाप, अब साफ कलम से लिखी विरासत। तो सबसों से लड़ लूंगा जल्दी से टाल तू ले रनिंग फटाफट उठा ले सटा कर जितना भी बंदूक मिले भर ले कटाकर, कोई अचानक से प्रकट तेरे सामने तो हाथ में ना कुछ भर दे मुझके घबरा मत तू जा मत अकेले, दोस्तों का साथ से भी खेले सीना तान के लगे लाशों के थैले, अब लगा ले स्कोप, लगा ले हुक, सुन नसीब से अजीब से लगा हेडशॉट, कोई करीब से बरसते अजीब से फरिश्ते खड़े पे फायर कर होते हैं बॉस, कोई लड़की के रूप में लगे तुझे हॉट, लड़की आप भी तेज है मारे तेरी बहुत दबा दे तू है, ढूंढ ले कोई शेल कोई रिवाइव करे तो मी माई सेल्फ अब छल्ली कर दूंगा, खाली कर दूंगा लो अंदर तेरे, पूरा भर दूंगा मैं करूंगा ऐसा काम कर दूंगा, हर अंजाम छड़ लिया तुझे तेरा होगा अब काम तमाम कर देगा, लंगड़ेगा भड़केगा मुझ पे बॉम्ब नहीं ढूंढ ले झंडू बाम। There can only be one winner. Let's go. शुक्र मानिए तो बस वैसे मैं कितने मेरे जैसे पर सबका एक फेम है, ने मेरे सिरे सबसे अलग में तो हैकर उतरे तो फिर उसका भी गेम है भाई, अब तू समझ जा मैं खेली हूँ कट्टर, तू हटकर तो देख गेम से दिखता है बत्तर, एक चद्दर के अंदर लिपटा सुअर भी तो दिखता है ऊपर से, मलमल सा सुंदर अब ऊपर से सुनकर हवा कर जख्म गहरे हैं ठीक से दबाकर, तू चाकर भी जीत ना पाएगा, खाएगा दो फटके भागेगा तुम दबाता क्षमा कर, लीली मैंने तेरी कहकर तू सहकर भी बनना चाहता मुझसे बेहतर है सीकर, तो दुनिया तो झूठ से प्रेरित ले शेरे क्या देता हूँ पल भर में भरकर, अब कान खोलकर हाथ छोड़कर सुन मेरी बात, फिर मन चाह छोड़कर मन का कुछ पर चल पड़ा रोड पर, कम ना होता शर्म का चढ़ना होता, मन ना होता कर्म कर गंदा होता, नंगा होता टक्कर निकल चक्कर में फंस कर घस कर सब कर हंस कर बस कर तू चक्कर चुन बनाकर गुनगुनाकर सच छुपाकर मत खुशाकर, क्यों बराबर अपनी जगह पर अपने आप से कर दी करामत, खुद के बाप कर दिए शरारत, अपना बाप चल दिया जहाँ पर अपल बाप कर दिए बाप, अब साफ कलम से लिखी विरासत।
के निकलेगा ये तो डंडन। तेरा बाप आया। तेरे पापों का इंतजाम आया। तेरा शराब है। तेरा बाप आया। तेरे पापों का इंतजाम आया। तेरा शराब है। मारण की बात करे तेरे यार के औकात बार रह छोड़ रहा साहब के मजाक थोड़ी है रह जोड़ सा बीमार बेटा हाथ लावेगा साड़ा पछतावेगा ना सुखी पावेगा सुन कान बोल गए